लंबा सा सांस लेंगे और फिर से दोबारा। बस अब नहीं लेना सांस, अब नहीं लेना, अब नहीं लेना। आवाज़ जॉइंट से भी नहीं, मसल से भी है। वो तो बहुत तारीफ कर रहे थे आपकी। आपको बिल्कुल आ रहा है। उन्होंने आज तक उनका किसी को हाथ नहीं टच करने दिया है। बोले डॉक्टर साहब का हाथ बहुत अच्छा है। छोड़ेंगे से कार्बोडाइजेशन में कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ था आपके नहीं? छोड़ दो, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, दोबारा छोड़ेंगे, एक और, एक और लंबा सांस लेंगे, वन साइड टर्न हो जाएंगे। बॉडी को भी लूज छोड़ देंगे, इसको लूज, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज। ओके, सांस रोकना नहीं है, सांस को पूरा छोड़ देना है। हाँ जी। पूरा स्ट्रेट करना है। पीछे का स्ट्रेच रखेंगे, इसको स्ट्रेट। फिर यहाँ से जो है ना, इसको इधर ध्यान देंगे, लूज रखेंगे इसको, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज लूज बॉडी पूरा। ओके, मेरे को यहाँ पे पेन बहुत है। बस थोड़ा रिलैक्स हो जाएगा। नीचे लेफ्ट हैंड में यहाँ तक पीछे आना रखेंगे, वैसे थोड़ा एल्बो क्लोज, यही रहेंगे, अंदर बैक आए, लंबा सांस छोड़ेंगे, बस थोड़ा वॉक वॉक कर लेंगे, बस 1-2 मिनट। अपना फील बताएंगे, कैसा फील कर रहे हैं? बहुत ही अच्छा फील कर रहा हूँ, कुछ डिफरेंट। कुछ डिफरेंट ना? कितने साल से परेशान थे सर आप? 10-12 साल। 10-12 साल से, ठीक है ना? और भी आपकी सेटिंग लगेगी, 2, 4, 5 जो भी हो, तो नेक्स्ट टाइम जब मैं आऊँगा गुजरात तो आप आकर के मिल लेंगे, ठीक है सर? थैंक यू सर। थैंक यू वेरी मच। और एक छोटी सी क्वेश्चन, इसे यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं क्या? हाँ हाँ कर सकते हैं ना? हाँ जी। ओके सर, थैंक यू।